हेलो दोस्तों, मेरे इधर बाढ़ आई हुई है जो कि मैं अपने भाई के साथ देखने जा रहा हूँ। देखिए आपको दिखाते हैं, ये शिव त्रिलोकीनाथ धाम मंदिर है जो कि यहाँ शिव जी की पूजा की जाती है। इस समय आपको बहुत कम भीड़ नज़र आ रही है क्योंकि हर सोमवार को यहाँ पर भीड़ बहुत लगती है। देखिए आपको दिखाते हैं कि बाढ़ का स्तर कितना बढ़ चुका है, रोडों से पानी इधर उधर जाने लगा है, सामने लोग मज़े कर रहे हैं। देखिए आप, फिर भैया लोग सामने रोडों पर निकल आए हैं, सामने भैया लोग, इधर भैया लोग बैठ रहे हैं अपनी। सामने देखिए कितना पानी का स्तर बढ़ चुका है, दूर दूर तक आपको पानी ही पानी नजर आ रहा होगा। साइड में मकान डूब चुके हैं सारे।